एक मेरे पास सिनी मॉडल पंखा आया है। ये पंखा खेतान कंपनी की है। इसका बुश खराब है, बुश कटा हुआ है। करंट जाने के बाद ये चल नहीं रहा है, चिपक जा रहा है। इसका बुश मटका टाइप है। ये हम लगा के आपको दिखाते हैं। ये पीछे का कवर हटा के इसका बुश निकाल देना है। इसको नट खोल दिए थे। ये बुश है इसका। इसको हम नया बुश लगा के यहाँ पे सेट करेंगे।